Let us first take a simple example. It is applications of HMO theory to simple systems. Applications of HMO theory to simple systems. Let us take first example of ethylene or ethylene. Common name is ethylene and IUPAC nomenclature is ethene, which is CH2 double bond CH2. Now this has a CH2 double bond CH2, so it contributes two carbon atoms. It has two carbon atoms, each one of them contributing one pz orbital. So it will be contributing two pz orbitals. So the pi HMO, that is pi Huygens molecular orbital, is written as psi is equal to a1 p1 plus a2 p2. A1 p1 plus a2 p2. So ये हमारा इक्वेशन हो गया साय हमें मिल गया यहाँ से. नाउ व्हाट वी कैन डू इज वी कैन कंस्ट्रक्ट अ डिटरमिनेंट फॉर दिस. फिर यहाँ पे p1 एंड p2 आर p ऑर्बिटल्स ऑफ और pz ऑर्बिटल्स ऑफ c1 एंड c2 कार्बन एटम्स. C1 and C2 carbon atoms के ये दो pz orbitals हैं. A1 and A2 are coefficients. A1 and A2 are the coefficients of these orbitals in the formation of pi molecular orbital. So हमारा Huygens determinant जो होगा, it will be a 2 by 2 Huygens determinant. Because there are two pz orbitals, so our Huygens determinant will be p, that is 2 by 2. इसमें हमें कर सकते हैं कि this is alpha minus e, जहां पर भी हमारा first अगर हम ले रहे हैं, first carbon atom का ले रहे हैं, तो first में alpha minus e, यहां पर हमारा beta होगा, because it is on the neighboring carbon atom का है, so beta आएगा, then यहां पर फॉर सेकेंड कार्बन एटम के लिए फर्स्ट वाला जो कार्बन एटम होगा दैट विल बी अ नेबरिंग कार्बन एटम, सो बीटा एंड यहां पर अल्फा माइनस ई इक्वल्स टू जीरो. और वी कैन राइट इट इन अ मोर सिंपलर वे एज एक्स वन वन एक्स इक्वल्स जीरो. एक्स जहां कहीं भी जिस कार्बन एटम का हम कंसिडर करते हैं, दिस इज फर्स्ट पोजिशन, सो पहले कार्बन का कंसिडर करते हैं तो वहां पर एक्स आएगा. नेबरिंग वाला उसके बाजू वाले पोजीशन पे हम वन लिखेंगे, उसके आगे वाले जो भी पोजीशन होंगे वो जीरो होंगे. तो यहाँ पर हम सेकंड का कर रहे हैं, तो सेकंड वाले में हमारा यहाँ पे एक्स आएगा एंड उसके बाजू वाला जो कार्बन है दैट इज फर्स्ट कार्बन पे हमारा वन आएगा. नाउ टू सॉल्व दिस वेयर एक्स इज इक्वल टू अल्फा माइनस ई अपॉन बीटा. नाउ वी नीड टू सॉल्व दिस डिटर्मिनेंट. डिटर्मिनेंट सॉल्व करने का एक तरीका होता है, if it is a 2 by 2 determinant, then we solve it as a into b minus b into c is equal to 0. This is one way, and that is 2 by 2 ka. Agar 3 by 3 ka hai, if it is a 3 by 3 matrix, to kya hoga? Pehle hum ye a ko lete hain, then ये उसका 2 by 2 का मैट्रिक्स होगा, that is q into z minus r into y, then minus b into p into z, that is this p and this z, p into z minus r into x, then again plus c. अब ये c का नंबर आएगा, c में ये होगा, that is this will be our determinant 2 by 2. So p into y minus q into x, that will be equal to 0. इस तरह से हम 2 by 2 या 3 by 3 का मैट्रिक्स हम सॉल्व कर सकते हैं. ये सिंपल मैथ्स है जो हमने 9th 10th स्टैंडर्ड में पढ़ा था.
दैट वे अगर हमारा ये 2 बाय 2 का है सो इट विल बी एक्स इंटू एक्स माइनस 1 इंटू 1, सो इट विल बी एक्स इंटू एक्स माइनस 1 इंटू 1 इक्वल्स टू 0, दैट इज एक्स स्क्वायर माइनस 1 इक्वल्स टू 0, और वी हैव एक्स स्क्वायर इज इक्वल टू 1, सो एक्स विल बी इक्वल टू प्लस और माइनस 1. This will be our solution for this secular equation x equals to plus or minus 1. अगर हम इसमें substitute करेंगे x की value में, then we will have it plus or minus 1 is equal to alpha minus e upon beta. That is alpha minus e will be equal to plus or minus beta. और ये e को हम इधर RHS में लेके जाते हैं और beta को अंदर लाते हैं. तो हमारा क्या होगा, e will be equal to alpha plus or minus beta. We will have e is equal to alpha plus or minus beta. So our two energy levels, क्योंकि ये दो carbon atoms join कर रहे हैं, दो p orbitals आ रहे हैं, so दो molecular orbitals हमें मिलेंगे. दो molecular orbitals मिलेंगे तो उनका energy क्या होगा, e1 will be equal to alpha plus beta and e2 will be equal to alpha minus beta. So we will have these two energy levels. Remember that beta is always negative. Beta is always negative. Hence, E1 energy is less than E2. E1 energy will be less than E2 because the alpha is positive and beta is negative. So it will be overall अल्फा में से कुछ एनर्जी कम होगी. सो व्हाट वी विल हैव इज कि जो हमारे एटॉमिक ऑर्बिटल्स थे, पी ऑर्बिटल्स जो हमारे पीजेड ऑर्बिटल्स थे, उनका एनर्जी लेट्स से इज अल्फा. उनका एनर्जी अल्फा था, नाउ इट हैज गिवन अस टू ऑर्बिटल्स, वन विद अ लेसर एनर्जी दैट इज अल्फा प्लस बीटा एंड अनदर वन विद अ हायर एनर्जी अल्फा माइनस बीटा. So as this is lesser in energy by an amount of beta and this is higher in energy by an amount of beta, this is called as a bonding molecular orbital, or we call it as BMO, and this is higher in energy than the pz orbitals, so this is our anti-bonding molecular orbital or ABO. So alpha minus beta jo hai corresponding to this molecular orbital, that is ABMO, this one is BMO. So हमारा ये ये जो bonding molecular orbital है, let's say as it is a pi system, so let's say this is a pi and this will be our anti-bonding molecular orbital, so pi star. So ये हमारा pi molecular orbital हुआ और ये pi star molecular orbital हुआ. And इसके जो interactions होंगे, those interactions will be of the type, say if these are the atomic orbitals. Atomic orbitals are there. ये जो दो atomic orbitals हैं, this is our E1 and this is our E2. So bonding molecular orbital में bond बनना चाहिए. इसकी वजह से क्या होगा कि these lobes will be of same type so that they interact with each other. यहां पे जो लोब्स होंगे वो इस तरह से होंगे, सो दैट अ पॉजिटिव लोब विल बी फॉर फर्स्ट इट विल बी अप एंड सेकंड इट विल बी डाउन, सो द इंटरेक्शन विल हैव अ नोड ओवर हियर. ये जीरो लाइंस को क्रॉस करता है, सो देयर इज अ नोड एंड सो दिस इज ए एबीएमओ और एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल इंटरेक्शन एंड दिस इज ए बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल. यहाँ पे कहीं पर भी नोड नहीं आता, नोड जहां आता है वहां जीरो इंटरेक्शन. तो इन दोनों ऑर्बिटल्स के बीच में इंटरेक्शन जीरो होगा. यहाँ पे E1 में इंटरेक्शन हमारा मैक्सिमम होगा, सो दिस रिजल्ट्स इनटू BMO, राइट? ये बात समझ में आई आपको? हमारा जो इथीन है, इसमें पाई मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में दो, हमें इथीन में दो कार्बन एटम्स एक एक इलेक्ट्रॉन लेकर आते हैं. पीजेड ऑर्बिटल में एक एक इलेक्ट्रॉन दोनों का कॉन्ट्रीब्यूट होता है, दैट इज वाई इट बिकम्स ए कोवेलेंट पाई बॉन्ड. सो टोटली हमारे पास दो पाई बॉन्ड पाई इलेक्ट्रॉन्स होते हैं. सो व्हेन वी आर हैविंग इट टू एटॉमिक ऑर्बिटल्स कंबाइनिंग टुगेदर टू फॉर्म टू मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स, सो दो इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे लोअर एनर्जी में जाते हैं, ऊपर में एक भी इलेक्ट्रॉन नहीं आता है.
सो वी हैव टोटल एनर्जी यहाँ पे ई वन जो होगा दैट इज अल्फा प्लस बीटा एंड ई टू इज अल्फा माइनस बीटा. सो दोनों इलेक्ट्रॉन्स हमारे यहाँ पे चले गए. सो ओवरऑल जो एनर्जी होगा दैट इज ओवरऑल पाई बॉन्ड का जो एनर्जी होगा ई ऑफ पाई बॉन्ड विल बी इक्वल टू टू इंटू अल्फा प्लस बीटा दैट विल बी इक्वल टू टू अल्फा प्लस टू बीटा. और हमारा जो ये ओरिजिनल था पी जेड ऑर्बिटल्स इनके जो एनर्जीज थे वो अल्फा अल्फा एनर्जीज थे दोनों थे. सो ओवरऑल जो गेन ऑफ एनर्जी है दैट इज डेल्टा ई विल बी इक्वल टू ई ऑफ पाई माइनस ई ऑफ टू पी जेड ऑर्बिटल्स टू ई टू ई ऑफ टू पी जेड ऑर्बिटल्स दैट विल बी इक्वल टू टू अल्फा प्लस टू बीटा माइनस ये जो दो अल्फा है दैट विल बी माइनस आर टू अल्फा. सो इट विल बी इक्वल टू टू बीटा जितना एनर्जी हमने गेन किया. दिस इज कॉल्ड एज पाई बॉन्ड एनर्जी. पाई बॉन्ड एनर्जी ऑफ इथिलीन और इथेन. पाई बॉन्ड एनर्जी ऑफ इथिलीन द कोएफिशिएंट्स ऑफ दिस वी वांट टू वी वुड लाइक टू हैव द कोएफिशिएंट्स ऑफ दिस. सो फॉर दैट हमारा जो डिटरमिनेंट था एक्स वन वन एक्स इक्वल्स टू जीरो. सो दिस लीड्स टू टू इक्वेशंस. वन इज ए वन एक्स प्लस ए टू इक्वल्स टू जीरो एंड सेकेंड इज ए वन प्लस ए टू एक्स इक्वल्स टू जीरो. यहाँ पे एक्स से हमने ए वन एंड ए टू निकाला. ए वन एंड ए टू आर द करस्पॉन्डिंग कोएफिशिएंट्स ऑफ दिस साई ऑर्बिटल. ए वन एंड ए टू जो हमारे थे वो साई ऑर्बिटल के हमारे पी जेड ऑर्बिटल्स जो थे उसके कोएफिशिएंट्स थे साई ऑर्बिटल बनाने में. हमको ये ए वन और ए टू का वैल्यूज फाइंड आउट करना है. वी वांट वी नो दैट फॉर बॉन्डिंग एक्स इज इक्वल टू माइनस वन. सो व्हाट वी विल हैव इज वी विल सब्स्टिट्यूट हियर एक्स का वैल्यू. सो माइनस ए वन प्लस ए टू इक्वल्स टू जीरो एंड ए वन माइनस ए टू इज इक्वल टू जीरो. बोथ ऑफ दिस लीड्स टू ए वन इज इक्वल टू ए टू. बोथ ऑफ दिस लीड्स टू ए वन इज इक्वल टू ए टू. अभी हमारे पास जो प्रोबेबिलिटी डेंसिटी होता है दैट इज फाइंडिंग इलेक्ट्रॉन्स इन द ऑर्बिटल दैट विल बी गिवन बाय साई स्क्वायर. सो उसका जो कॉन्ट्रीब्यूशन जो टर्म्स होते हैं दैट इज ए वन और ए टू इन दोनों का जो समेशन होता है स्क्वायर ऑफ द समेशन दैट इज ए वन स्क्वायर प्लस ए टू स्क्वायर शुड ऑलवेज बी इक्वल टू वन. शुड ऑलवेज बी इक्वल टू वन. सो ए वन स्क्वायर प्लस ए टू स्क्वायर शुड बी ऑलवेज इक्वल टू वन. ये अगर दो एटॉमिक ऑर्बिटल्स कंबाइन हो रहे हैं तो. अगर चार एटॉमिक ऑर्बिटल्स कंबाइन हो रहे हैं जैसे ब्यूटाडाइन में तो ए वन स्क्वायर प्लस ए टू स्क्वायर प्लस ए थ्री स्क्वायर प्लस ए फोर स्क्वायर विल बी इक्वल टू वन. सो इनके सारों के कॉन्ट्रीब्यूशन जो है स्क्वायर ऑफ द कॉन्ट्रीब्यूशन शुड ऑलवेज बी इक्वल टू वन. ये बातें हमें हमेशा ध्यान में रखनी है. तो इसका कॉन्ट्रीब्यूशन हम यहाँ से फिर निकाल सकते हैं. वी नो दैट ए वन इज इक्वल टू ए टू. सो दिस विल बी इक्वल टू ए वन स्क्वायर प्लस ए वन स्क्वायर इक्वल्स टू वन. दैट इज टू ए वन स्क्वायर इक्वल्स वन और ए वन स्क्वायर इक्वल्स वन बाय टू. ए वन इक्वल्स वन बाय रूट टू दैट इज इक्वल टू जीरो पॉइंट सेवन जीरो सेवन प्लस और माइनस जीरो पॉइंट सेवन जीरो सेवन. दैट मीन्स जो हमारा साय है psi can be now written as psi 1 equals 0.707, psi 1 equals 0.707 P1 plus 0.707 P2 and psi 2 that is antibonding molecular orbital will be 0.707 P1 minus 0.707 P2.
ये हमारे दो इक्वेशंस हो गए फॉर टू मॉलिकुलर ऑर्बिटल्स, मॉलिकुलर ऑर्बिटल इक्वेशंस और वेव फंक्शंस, मॉलिकुलर ऑर्बिटल वेव फंक्शंस कैन बी ऑब्टेन इन दिस पर्टिकुलर वे। सिंपल मॉलिकुलर ऑर्बिटल के ये इक्वेशंस हुए हमारे। नाउ वी कैन यूज दिस फॉर ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशंस। For graphical representation, we can do it as for this. Where this way we will have psi 1, and this is our say first carbon. This is our second carbon. इनका जो contribution है दोनों का, it is something around 0.707. Psi 1 में दोनों का contribution 0.707 है, so it is something over here. Contribution. So our orbitals will be like this. This will be our shape of psi 1. Psi 2 का जो shape होगा, that will be psi 2. If this is our c 1 and this is our c 2, then c 1 का जो है, so we will have to have a negative axis. C 1 is plus 0.707. So, यहां पर आएगा सी वन का एंड सी टू इज माइनस 0.707, सो इट विल बी समवेयर हियर, दैट इज एट दिस पॉइंट। सो इसका जो होगा दैट विल बी गो टू हियर एंड देन कम्स बैक टू नेगेटिव एंड देन गोस टू हियर। सो दिस विल बी द शेप फॉर दैट। और इसी शेप मर से हम यहां पे निकालते हैं our atomic orbitals will be contributing something like this for psi 1, and here it will be for psi 2, it will be like this. इसका लोब जो है वो नेगेटिव की तरफ में है, सो यहाँ पे नीचे आएगा, ये वाला जो शेडेड रीजन यहाँ पे ऊपर में आएगा। सो दिस विल बी अवर psi 1 एंड psi 2। इसका जो बॉन्डिंग एंड एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स कैन आल्सो बी रिप्रेजेंटेड एज, इफ दिस इज आवर सी वन, दिस इज आवर सी टू, देन बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल विल हैव इट इंटरेक्शंस लाइक दिस, एंड जो एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है दैट्स इंटरेक्शंस कैन बी शोन एज, दिस इज प्लस, दिस इज माइनस, दिस इज माइनस एंड दिस इज प्लस। So, ये हमारा जो इंटरेक्शन है, दिस मिरर इमेज इन बिटवीन, सो दिस शोज एंटीबॉन्डिंग इंटरेक्शन, दिस इज आवर एंटीबॉन्डिंग इंटरेक्शन एंड दिस इज आवर बॉन्डिंग इंटरेक्शन, जहां पे एटॉमिक ऑर्बिटल्स कंबाइन हो रहे हैं, दैट इज ओवरलैप हो रहा है यहाँ पे, यहाँ पे ओवरलैप नहीं होता एंटीबॉन्डिंग में। And so we can show it by this particular way also. So this was for ethene.